हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप सूखी खांसी को आप जल्द से जल्द किस प्रकार ठीक कर सकते हैं। अगर आपको काफ़ी दिनों से सूखी खांसी है, 2-3 महीने हो गए और आपकी खांसी ख़त्म नहीं हो रही है, तो आपके लिए मैं ये वीडियो बनाया हूं। इसमें मैं आपको बताने वाला हूं कि आप कौन सा सिरप यूज करें और उस खांसी से जल्द आप ठीक हो सकें। इसके लिए आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कर लें, क्योंकि मैं इस तरह की इम्पोर्टेंट खबरें आपके लिए डालता रहता हूं। और ये काफ़ी अच्छा सिरप है। आप इसको अगर यूज करते हैं तो आपकी खांसी लगभग 100% सही हो जाएगी। देखिए, मैं आपको बताने वाला हूँ, ये सिरप है जो कोलसल जूनियर सिरप है। इसका जो फॉर्मूला दे रखा है, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड, गुआफेनेसिन एंड लेवोसल्बुटेमोल सल्फेट सिरप, कोलसल जूनियर सिरप है। ये इसकी क्वांटिटी 60 ml में दे रखी है। और इसका जो कंपोजिशन है वो ईच 5 ml कंटेंस एब्रोमिल हाइड्रोक्लोराइड 15 मिलीग्राम का है, और गुआफेनेसिन 50 मिलीग्राम का है, और लेवोसल्बुटेमोल सल्फेट इसमें दे रखा है इक्वल टू लेवोसल्फेट 0.5 ग्राम है। और इसका डोज है वो जो आपका डॉक्टर बताएं उस हिसाब से आपको लेना चाहिए। और इसको आपको ठंडे और सूखे प्लेस में रखना चाहिए। शेक वेल बिफोर यूज, इसका मतलब है कि आप इसको यूज करने से पहले इसको अच्छी तरह से मिला लें, जिससे कि जो इसका कंपोजिशन है वो अच्छी तरह से सब जगह मिल जाए। कीप मेडिसिन आउट रीच ऑफ चिल्ड्रन, और इस मेडिसिन को बच्चों से दूर रखें। और इसका जो कंपोजिशन है मैं आपको दिखा देता हूँ। इसका जो अंदर का सिरप है, देखिए, जो उसके बाहर दे रखा था वो इसमें अंदर दे रखा है। इसमें दे रखा है शेड्यूल एच ड्रग वार्निंग। इसमें दे रखा है टू बी सोल्ड बाई रिटेल ऑन द प्रिस्क्रिप्शन ऑफ ए रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर ओनली। इसमें दे रखा है कि ये मेडिसिन जो रजिस्टर्ड मेडिकल स्टोर है उन्हीं वही लोग इसको बेच सकते हैं। और इसकी MFG हुई है मेडॉक्स फार्मास्यूटिकल लिमिटेड इसको बनाता है, जो कि करनाल हरियाणा में है। देखिए, इसका जो दे रखा है 60 ml का है, और ये कोलसल सिरप जूनियर ग्रुप का है। और जो हमने इसमें सब दे रखा होता है, MFC LIC नंबर है, इसका बैच नंबर है, MFG डेट है 1 जनवरी 2019, और इसका एक्सपायरी डेट है 12 दिसंबर 2020 का दे रखा है। इसका जो MRP है, मैक्सिमम रिटेल प्राइस है, वो 58 रुपी है। और ये मार्केटेड बाय कलर्स लाइफ साइंसेज से मार्केटेड हुआ है। तो ये दोस्तों काफ़ी अच्छा सिरप है। अगर आपको काफ़ी दिनों से खांसी चली आ रही है और आपकी खांसी सही नहीं हो रही है, तो आप इस सिरप का उपयोग कर सकते हैं। अगर आप बहुत ही ज़्यादा दिक्कत में हैं और किसी भी तरह से भी आपको आराम नहीं मिल रहा है, आप इस सिरप का उपयोग करते हैं, मान लीजिए आपने इसका 2-3 सीसी इसका यूज कर चुके हैं और आपको आराम नहीं मिल रहा है, तो मैं आपको दूसरा सिरप बताता हूँ जो कि स्पेशली फुली ड्राई खांसी के लिए है, जो काफ़ी दिनों से चली आ रही है। जैसे कि ये देखिए, ये रहा है, ये दूसरा है डायलेक्स DX का है। इसको मैं हटा देता हूँ। ये डायलेक्स DX कंपनी, डायलेक्स DX नाम से है। ये स्पेशली बनाया गया है ड्राई कफ फॉर्मूला, डिलीशियस पाइनएप्पल एंड रेस्पिरेटरी फ्लेवर, एंटी टसिव एंड एंटी एलर्जिक। ये 100 ml क्वांटिटी का है। डॉक्टर रेडीज द्वारा ये बनाया हुआ है। और इसका जो कंपोजिशन है, ईच 5 ml कंटेंस डेक्स्ट्रोमेथोर्फन हाइड्रोब्रोमाइड IP 10 मिलीग्राम है, और क्लोरोफेनोरामीन मेलिएट इसका दे रखा है 2 मिलीग्राम दे रखा है। और इसमें जो क्या है, ये फ्लेवर्ड सिरप बेस एज पर क्वांटिटी बेस है। इसका कलर सनसेट येलो FCP एंड कार्मेनोसिन। इसमें दे रखा है स्टोर इन ड्राई प्लेस एट टेम्परेचर नॉट एक्सीडिंग 30 डिग्री सेंटीग्रेड। एक्चुअली अगर इस सिरप को आप 30 डिग्री सेंटीग्रेड पे ज़्यादा
रखेंगे तो इसमें जो बैक्टीरियल एक्शन है वो बढ़ जाएगा, इससे ये सिरप ख़राब हो सकता है। इसलिए आप इसका टेम्परेचर 30 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा ना रखें, आप इसको नॉर्मली रूम टेम्परेचर पर ही रखें। अगर ज़्यादा गर्मी पड़ रहा है तो आपको फ्रिज में नॉर्मल टेम्परेचर पर रख सकते हैं। इसको जमने भी न दें, इसमें लिखा हुआ है डोंट फ्रीज, इसको जमने भी न दें। और डोज इसका एज पर डिसाइड बाई फिजिशियन, जैसा आपके डॉक्टर ने बोला उस हिसाब से इसका आप डोज को ले सकते हैं। अगर आप नॉर्मल मरीज हैं तो आप इसका, अगर आप बच्चे हैं तो 5 ml का डोज सुबह शाम और दोपहर तीनों टाइम ले सकते हैं। अगर आप बच्चे नहीं हैं तो आप इसका डोज 7.5 ml का सुबह शाम दोपहर तीनों टाइम ले सकते हैं। ये सीरियस मरीज के लिए, अगर आप सीरियस मरीज हैं तो आपका जो डॉक्टर बोलता है आप सबसे इसका मेडिसिन ले सकते हैं। इसमें देखा इट इज़ डेंजरस टू टेक दिस प्रिपरेशन, उन्होंने बोल रखा है कि जो आप इसका प्रिपरेशन है वो डेंजरस हो सकता है। इसमें दे रखा है कि इट इज़ डेंजरस टू टेक दिस प्रिपरेशन एक्सेप्ट अंडर मेडिकल सुपरविजन। अगर आप इसका उपयोग अपने मेडिकल सुपरवाइजर के हिसाब से करें तो अच्छा है। अगर आप सीरियस मरीज हैं तो आप इसका उपयोग डायरेक्ट ना करें, आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर लें। अगर आप सीरियस मरीज नहीं है तो जैसा मैं आपको बता रहा हूँ उस हिसाब से आप इसका डोज लेते रहें। इसको कीप आउट ऑफ रीच ऑफ चिल्ड्रन, इसको बच्चों से दूर रखें। ट्रेडमार्क अंडर रजिस्ट्रेशन, इसका ट्रेडमार्क मार्केट में फिक्स है। और इसका जो बैच नंबर इसमें दे रखा है MFG डेट, इसका जो मैं लिया हूँ उसका जनवरी 2018 है, इसका जो एक्सपायरी डेट है वो जून 2019 में ख़त्म हो जाएगा। इसका MRP है 84 रुपये, 84 रुपी इंक्लूजिव ऑफ ऑल टैक्सेस। दिस इज मैन्युफैक्चर्ड बाई तिरुपति मेडिकल लिमिटेड, सिरमौर हरियाणा इंडिया। मार्केटेड बाई डॉक्टर रेड्डी लेबोरेटरी लिमिटेड, गाजियाबाद इंडिया। तो दोस्तों आप इन दोनों सिरप का उपयोग करें, आपकी खांसी 100% सही हो जाएगी। ये दोनों ही सिरप काफ़ी अच्छा है, आप इनका उपयोग करें, आपको आराम जरूर मिलेगा। और दोस्तों आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करें। मैं इस तरह की इंपॉर्टेंट न्यूज़ आपके लिए डालता रहता हूँ। थैंक यू।